Very good afternoon, students. I am Pradeep Singh Dayal, lecturer in mathematics, Suraj School, Mahendragarh. Today, our topic is inverse trigonometry function, unit 2, class 12. As we know, in previous lecture, we understand the concept of inverse very well. Inverse of a function is possible when function is 1, 1 and on 2. यदि आपके पास फंक्शन 1, 1 और ऑन 2 होता है तो ही उस फंक्शन का इनवर्स एग्जिस्ट करता है बट इन दिस चैप्टर वी अंडरस्टैंड ओनली एंड ओनली ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस तो ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस का आपके पास इनवर्स पॉसिबल व्हेन जब आपके पास इफ यदि आपने फंक्शन मांगा है x y sin y is equal to x that is यदि हम sin को right में लेके चलते हैं तो y is equal to sin inverse x that is आपके पास क्या होगा sin inverse x cannot be equal to 1 upon sin x ये कभी भी 1 by sin x के बराबर नहीं होता जो sin inverse आपके पास जो major आपके पास trigonometry functions हैं first आपके पास sin inverse x second cos inverse x third tan inverse fourth आपके पास cot inverse fifth secant inverse sixth आपके पास cosecant inverse x जो आपके पास six trigonometry functions हैं उनके inverse आपके पास possible हैं जो inverse हैं वो आपको किसी function की तरह domain and range में ही हम उनकी values निकाल सकते हैं जो आपके पास range होती है इस range को हम principal value branch बोला जाता है principal value branch प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच आपके पास वो वैल्यू देगी आपको जिस वैल्यू में आपका फंक्शन उस वैल्यू को सेटिस्फाई कराता है जो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस हैं जैसे आपने क्या लिया y sin इनवर्स आपका फर्स्ट फंक्शन जो आपको आर्बिट्रेरी वैल्यू देगा प्रिंसिपल वैल्यू कब देगा जब आपके पास आपका जो थीटा यानी कि एंगल -π/2 से π/2 के बीच बिलोंग करता है उसी प्रकार cos inverse x आपको आपकी principal value देगा जब ये आपके पास जो theta है 0 से pi के बीच आपका lie करता है same as tan inverse x -π/2 से +π/2 -π/2 और +π/2 हम count नहीं करते because tangent theta वहाँ पर infinite value देता है अब same as cot inverse x आपके पास 0 से pi आपके पास result देता है उसी प्रकार y is equal to secant inverse x आपका फिफ्थ फंक्शन है ये -π/2 मतलब आपके पास 0 से π वैल्यू सेटिस्फाई कराता है बट π/2 को हम एक्सक्लूड कर रहे हैं क्योंकि π/2 के ऊपर आपका जो secant थीटा गिव वैल्यू इनफाइनाइट सेम एज cosecant थीटा -π/2 से +π/2 0 को हम यहां एक्सक्लूड करते हैं अब जो वैल्यू मैंने लिखी है प्लीज इसको राइट डाउन कीजिए क्योंकि जो फंक्शन है वो आप रेंज के ऊपर ही काउंट करेंगे नेक्स्ट जो कैटेगरीज होगी उसमें हम डोमेन के ऊपर भी काउंट करेंगे जो sin इनवर्स x की डोमेन -1 से +1 देखिए यहां पर जो आपके पास क्लोज ब्रैकेट है दैट्स मींस -1 और +1 आपके पास वैल्यू इंक्लूड की जाती हैं सेम एज cosecant इनवर्स x -1 टू +1 आर आल्सो इंक्लूड For tan inverse x, real number, मतलब for real number line, it include all the domain values. For cos inverse x, it also include some real values. For secant inverse x, real -1 to +1. That means real values are accepted. But for -1 and +1 are not include. Same as cosecant inverse. Real -1 to +1. Up we can find the principal values by just putting the questions and solve some questions. So most important point is sin inverse x is not equal to 1 by sin x. It is not also equal to function is 1, 1 or on 2. That means we cannot say that these trigonometry functions are 1, 1 or not. Some we have to find only and only principal values to find theta to satisfy the given function. According to these questions, we can find some values also just like the given problems. If we have question that if sine inverse 1 by under root 2, what is the principal value?
what is principal value. Now principal value आपके पास क्या होगी? अब हमें यहाँ पर जो main important point है वो आपके पास क्या है? 1 by under root 2. अब 1 by under root 2 give value, अब हमें check करना है अगर 1 by under root 2 किस value के ऊपर sin में satisfy कराता है. अब जो point table है हमें उसमें पता है क्योंकि sin theta is 1 by under root 2 at pi by 4. अब most important point, जो principal value है उसको हम सिर्फ और सिर्फ radians में find करते हैं. किसमें? Radians में. That means अब आपके पास angle है, उसकी आपको क्या दे रखे, देखिए sin inverse under root 1 by under root 2. अब that means जो आपके पास theta है ये आपके पास 1 by under root 2 sin inverse का आपके पास angle है, तो हमें इसकी value find करनी है. तो that value is possible if 1 by under root 2 is include in minus pi by 2 to plus pi by 2. अब हम इसको सॉल्व करने के लिए दो तरीके इस्तेमाल करते हैं. The first formula is put sin inverse 1 by under root 2 is equal to theta. ये theta आपके पास principal value होगा जिस value के ऊपर ये value आपको answer देगा. अब sin को right में लेके जाइए, साइन यहां से राइट में जाएगा तो 1 by under root 2 is equal to inverse function राइट में जाता है तो ये क्या बन जाएगा? sin theta. अब चेक कीजिए 1 by under root 2 sin theta की किस वैल्यू के ऊपर होता है. अब हमें पता है sin pi by 4 is equal to 1 by under root 2. अब यहां हम इक्वल करेंगे तो that is equal to sin theta also. यहां हम sin से sin को कैंसिल करेंगे, then theta is equal to pi by 4. जो एक्चुअल में थीटा की वैल्यू हम निकालते हैं वही हमारी प्रिंसिपल वैल्यू होती है जो इस क्वेश्चन को सेटिस्फाई करती है. अब सेम एज हम नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए करेंगे, जैसे व्हाट इज द प्रिंसिपल वैल्यू ऑफ tan इनवर्स अंडर रूट 3. अब हम जो सेकंड स्टेप है उसको यूज करें. फर्स्ट स्टेप में हमने इसको इक्वल टू थीटा रखा, फिर tan को राइट में लेके जाएंगे tangent theta बन जाएगा, under root 3 को चेक करेंगे tan pi by 6 पे होता है, pi by 3 पे होता है, तो tan pi by 3 is equal to tangent theta, 10 से 10 को कट करेंगे तो theta is equal to pi by 3. अब हम इसको second step में कैसे करेंगे, यहां direct under root 3 को put कीजिए tangent की term में, तो tan inverse under root 3 आपके पास क्या बन जाएगा, tangent pi by 3. डायरेक्ट 10 से 10 इनवर्स कट कर जाएगा. क्यों कट कर जाएगा? क्योंकि जो pi by 3 है वो आपके पास minus pi by 2 से plus pi by 2 लाइक करेगी. जो हमने रेंज का पोर्शन सीखा था वो रेंज आपके पास सेटिस्फाई होनी चाहिए. अगर रेंज सेटिस्फाई नहीं हो रही है तो हम उसको sin या cos की टर्म्स में सेटिस्फाई कराएंगे. ठीक है, तो यहां कैंसिल होने के बाद जो आपका आंसर आ रहा है वो आंसर आपके पास प्रिंसिपल वैल्यू क्या मिलेगी आपको, pi by 3. अगर हम थीटा को pi में रिप्रेजेंट करते हैं तो हम उस एंगल्स को रेडियंस में मेजर कर रहे हैं. अब आपके पास जो नेक्स्ट स्टेप है, जैसे आपके पास कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज हैं, जैसे आपके पास अगर आपका ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन जैसे sin इनवर्स माइनस x होता है, अभी तक तो हमने पॉजिटिव थीटा के लिए फाइंड किया था कि भी पॉजिटिव एंगल है तो हम उसको क्या रिजल्ट देंगे. अब sin inverse minus x is always equal to minus sin जो होगा theta का बाहर sin inverse x as it is. अब second आपके पास क्या रहेगा, cos inverse minus x. cos के साथ अगर आपका minus होता है तो we know that cos minus theta is always positive और cos inverse minus theta is always positive. but हम यहाँ क्या बोलेंगे, अगर minus theta है तो ये बन जाता है pi minus cos inverse x. अब आपके पास third tan inverse minus x, ये आपके पास क्या बन जाएगा, minus sin आपका बाहर आ जाएगा tan inverse of x. fourth one आपके पास same case, आपके पास cot inverse minus x. cot inverse same as आपके पास cos को follow करेगा तो ये बनेगा pi minus cot inverse x. अब आपके पास fifth आपका cosecant inverse minus x, ये आपके पास जो minus sign है उसको बाहर रख देता है और ये cosecant inverse x बन जाता है. Now come to
Last one, secant inverse minus x is equal to same as cot and cos inverse, that is equal to pi minus secant inverse x. Now try some problems to solve this type of problems. Now our first question is, what is the value of cos inverse minus 1 by 2? जो principal value है वो इस theta के लिए क्या बनेगी? अब we know that cos inverse minus theta, तो हम simply way में इसको represent करेंगे pi minus cos inverse, जो negative sign है वो बाहर आ चुका है, it is equal to 1 by 2. अब ये simply बन जाता है pi minus cos inverse positive theta, जो minus 1 by 2 था आपके पास positive बन जाता है. Now pi minus cos inverse, अब 1 by 2 को check कीजिए cos की किस value के लिए satisfy हो रहे हैं. अब 1 by 2 आपके पास किसके ऊपर होता है? pi by 3 पे या pi by 6 के ऊपर? Just check out, it is equal to pi by 6 या cos pi by 4, फटाफट बोलिए, या pi by 3. अब हमने देखा जो आपके पास ये value है is equal to cos pi by 3. अब आपके पास last one pi by 3 को check कीजिए, क्या cos के 0 से pi के बीच में है? अगर है तो डायरेक्ट कोस से कोस इनवर्स कट हो जाएगा, ठीक है. उसके बाद नेक्स्ट पाई माइनस पाई बाय 3, टुक एलसीएम, आफ्टर दैट 3 पाई माइनस पाई इज इक्वल टू 2 पाई बाय 3 इज योर आंसर. सेम एज इसको हम आगे नेक्स्ट भी फॉलो कर सकते हैं. जैसे आपके पास व्हाट इज द प्रिंसिपल वैल्यू ऑफ कोट इनवर्स माइनस √3. अब हमें पता है कोट इनवर्स माइनस थीटा इज इक्वल टू pi minus cot inverse theta को हम बना देते हैं positive. अब just look out, cot inverse √3. अब √3 आपकी cot में कौन सी term पे होता है? Cot में ये आपके पास होता है 60 degree के ऊपर. 60 degree को हम cot में आपके पास ये किस value के ऊपर होता है? 60 पे या 30 पे? Just look out again, क्योंकि ये बड़ा confusing रहता है बच्चों के लिए कि ये 60 पे है या आपके पास 30 पे है. तो ये आपके पास कोट में 30 के ऊपर रहेगा, तो इसको हम 30 को पाई बाय 6 लिखते हैं. इससे आपने कट किया, एलसीएम लिया आपने, तो 6 माइनस आपके पास 1, 5 पाई बाय 6. ये आपके पास जस्ट लुक सिंपल प्रॉब्लम्स थी. हम इसको थोड़ा सा और कॉम्प्लिकेटेड करने के लिए नेक्स्ट प्रॉब्लम्स को डिस्कस करेंगे. ये सभी प्रॉब्लम्स आपकी एक्सरसाइज 2.1 से रिलेटेड हैं, तो आप यहां से 2.1 एक्सरसाइज भी अपनी कंप्लीट कर रहे हैं. अब आपके पास जैसे लुक आउट नेक्स्ट क्वेश्चन, जैसे व्हाट इज द वैल्यू ऑफ tan इनवर्स √3 माइनस secant इनवर्स −2. अब जो रिजल्ट है इसकी आपके पास प्रिंसिपल वैल्यू क्या होगी? अब tan इनवर्स √3 है, तो इसको डायरेक्ट हम लिखेंगे tan इनवर्स √3 क्या होता है आपके पास? टेंजेंट 60 के ऊपर होता है, टेंजेंट पाई बाय 3 हमने रख दिया माइनस. अब सीकेंट के साथ माइनस थीटा क्या बनता है? पहले तो पाई माइनस सीकेंट इनवर्स 2. नाउ आपके पास क्या बनेगा नेक्स्ट रिजल्ट? आपके पास टेन इनवर्स से आपका टेन कैंसिल हो रहा है, यहां से वी गेट रिजल्ट पाई बाय 3 माइनस पाई माइनस. जस्ट लुक आउट, सीकेंट आपके पास 2 कौन सी वैल्यू के ऊपर देता है? जहां पे आइए यहां पे cos, cos का उल्टा क्या होता है? secant. तो cos 1 by 2 किसके ऊपर होता है? cos 60 पे होता है, तो secant भी किस पे देगा? 60 पे देगा. और 60 को हम क्या लिखते हैं? pi by 3 लिखते हैं, तो यहां secant pi by 3, यहां से आपका ये रिजल्ट माइनस. अब उसके बाद आगे लिखिए pi by 3 minus pi minus minus आपका plus pi by 3. LCM लेने के बाद हमें क्या मिलेगा यहां पर? पाई माइनस यहां से 3 पाई प्लस पाई डिवाइड बाय 3, यहां से 2 पाई, 2 को 3 से किया तो माइनस पाई बाय 3. ये आपके पास सिंपल आपका आंसर हुआ. अब इस टाइप से हम सेकंड प्रॉब्लम भी देखेंगे. उस प्रॉब्लम में क्या होता है, मल्टीपल एंगल्स आपको काउंट किए जाएंगे. यहां तो हमने सिंपल एंगल्स चल रहे हैं, वन ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन चल रहा है. अब आपके पास जैसे आपका सेकंड प्रॉब्लम क्या है, जैसे हमें sin और cos दोनों की वैल्यू एक साथ बोलता है, जैसे find the principal value of, find the principal value of
sine cos inverse 1 by under root 2. ये जो रिजल्ट होगा इसकी प्रिंसिपल वैल्यू क्या होगी, इसका आंसर आपके पास क्या होगा? तो इसके लिए हमें क्या करना है, जो भी आपके पास फंक्शंस बनता है उसको हमने हमेशा स्टार मानना है, स्टार में हम इसको गेन करते हैं। अब उसके बाद क्या करते हैं, जो पहले वाला आपके पास ब्रेकेट के अंदर एंगल है, यहाँ देखिए साइन, साइन का एंगल आपके पास क्या है, कोस इनवर्स 1 बाय अंडर रूट 2। तो नाउ हम इसको अपनी इक्वेशन यहां से लेट करके चलते हैं, लेट जो भी आपके पास एंगल होता है हमेशा उसको हम किसी थीटा या एंगल के बराबर मेंशन करते हैं। तो लेट कोस इनवर्स 1 बाय अंडर रूट 2 इज इक्वल टू थीटा। इस करने के बाद हमने जो फर्स्ट टाइप में किया था प्रीवियस अभी जो हुआ है क्वेश्चंस उनमें हम क्या करते थे, कोस को राइट में लेके जाएंगे तो 1 बाय अंडर रूट 2 इज इक्वल टू कोस थीटा। अब 1 बाय अंडर रूट 2 कोस में किसके ऊपर होता है, कोस पाई बाय 4 इज इक्वल टू कोस थीटा। कोस से अपना कोस कैंसिल, यहां से आपके पास थीटा इज इक्वल टू पाई बाय 4 हमें रिजल्ट मिल रहा है, दैट्स मींस थीटा इज इक्वल टू पाई बाय 4। बट इसको समझ लीजिए, थीटा आपके पास पाई बाय 4 आ चुका है, बट जो यहां से हमें इतना ज्यादा निकालने की भी जरूरत नहीं है, हम डायरेक्ट यहां से लेंगे 1 बाय अंडर रूट 2 आपके पास क्या मिला, कोस थीटा। क्यों ना मैं इस रिजल्ट स्टार में अपना पुट कर देता हूं 1 बाय अंडर रूट की जगह पे। तो हमने पुट किया 1 बाय अंडर रूट 2 इसकी जगह पे कोस थीटा इन स्टार, स्टार में हमने पुट किया। नाउ अपने पास जो रिजल्ट रहेगा, साइन पुट कीजिए कोस इनवर्स, जो 1 बाय 2 है अंडर रूट 2 इसकी जगह पे आपका बन जाता है कोस थीटा। नाउ कैंसिल कोस टू कोस इनवर्स, we get value sin theta, we know that cos theta is equal to 1 by under root 2, then what is the value of sin theta? अब हमें इसको ध्यान रखना है, जो हम जिसको put कर रहे हैं वहीं से हमें answer मिलेगा, last में हम stuck कर जाते हैं कि भी जो required result है वो sin theta आ चुका है। अब अपने पास cos theta ऊपर है, sin theta हमें find करना है, तो sin theta is equal to 1 minus cos square theta। ये आपके पास पहले जो हम क्लास 10th में करते थे प्लस 1 में करते थे सेम एज रिजल्ट आपके पास। तो 1 माइनस कोस का स्क्वायर दैट इज 1 बाय अंडर रूट 2 स्क्वायर, स्क्वायर से अंडर रूट आपका कैंसिल, तो 1 माइनस 1 बाय 2 एलसीएम लेने के बाद आपके पास 1 बाय अंडर रूट 2 आंसर आपका आ जाता है। अब इसको समझिए, अब इसको हम सेकंड टाइम में कैसे कर सकते हैं जो हमें वैल्यू कैलकुलेट करना है। अब ये फार्मूला है, आपको ये भी यूज करने की जरूरत नहीं है, हम यहाँ पर राइट एंगल ट्रायंगल का कांसेप्ट यूज करेंगे। राइट एंगल ट्रायंगल आपके पास क्या बोलता है, कोस थीटा इज इक्वल टू क्या होता है आपके पास, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूस। अब यहाँ पर देखिए, जो बेस आपके पास वो 1 है, हाइपोटेन्यूस आपके पास अंडर रूट 2 है, तो यहाँ परपेंडिकुलर फाइंड कीजिए, 2 का स्क्वायर 2 माइनस 1 तो ये अंडर रूट 1 दैट इज इक्वल टू 1। अब आपके पास परपेंडिकुलर भी बना चुका है, बेस 1 हाइपोटेन्यूस अंडर रूट 2। अब हमें sin थीटा चाहिए था, तो वी नो दैट sin थीटा इज इक्वल टू परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूस, तो परपेंडिकुलर आपके पास कितना आया 1, हाइपोटेन्यूस आपके पास अंडर रूट 2। नाउ वी गेट वैल्यू sin थीटा इज इक्वल टू 1 बाय अंडर रूट 2। ये आपके पास एक सिंपल कांसेप्ट था। इसके बाद हम इसका एक सेकंड टाइप करते हैं, व्हाट इज द प्रिंसिपल वैल्यू ऑफ टेंजेंट। अभी बताते हैं, रुकिए, व्हाट इज द प्रिंसिपल वैल्यू ऑफ टेंजेंट साइन इनवर्स अंडर रूट 3 बाई 2। ये आपके पास रिजल्ट है। अब यहाँ पे वही हमने जो प्रिंसिपल वैल्यू निकालनी है उसको हमने स्टार पुट किया, उसके बाद लेट किया, लेट साइन इनवर्स अंडर रूट 3 बाई 2 इज इक्वल टू थीटा, then under root 3 by 2 is equal to sin inverse को right में shift किया, after shifting it is equal to sin theta। अब हम क्या करेंगे, put करने वाले हैं इसको, put under root 3 by 2 is equal to sin theta in equation star, जो required result है हम star में इसको put करने वाले हैं, तो हमें क्या मिलेगा, जो under root 3 by 2 है उसकी जगह पे हम shift कर रहे हैं sin theta को, put कर रहे हैं, तो हमने स्टार में पुट किया, देन टेंजेंट थीटा इज इक्वल टू साइन इनवर्स
Now, under root 3 by 2 is equal to sine theta. Now, cancel sine inverse to sine. Then, required result is equal to tangent theta. Ab hamare paas, we know sine theta is equal to under root 3 by 2. We have to find tangent theta. तो tangent theta find करने के लिए हम वही right angle triangle का concept use करने वाले हैं. Sine inverse, अब आपके पास जो sine क्या होता है, perpendicular upon hypotenuse. अब perpendicular आपके पास under root 3 है, hypotenuse आपके पास 2 है, तो आपके पास जो base है वो क्या बन जाएगा, under root 3, 2 का square 4, under root 3 का square 3, under root 1 that is equal to 1. अब हमें पता है tangent theta आपके पास क्या होता है, perpendicular upon base, तो perpendicular आपके पास मिला under root 3, base आपके पास 1, under root 3 divided by 1 is equal to under root 3. Now come to the next multiple questions. These questions are very difficult, so I want to write them first. Now come to our next question. This question, evaluate cos sine inverse 3 by 5 plus sine inverse 5 by 3, 13. अब आपके पास दो वैल्यूज आ चुकी हैं. इन दोनों वैल्यूज को हम थीटा और फाई दो केस में कंसीडर करेंगे. तो फर्स्ट केस आपके पास क्या रहेगा, लेट sin इनवर्स 3 by 5 is equal to theta and sin inverse 5 by 13 is equal to 5. क्यों मेंशन किया है, क्योंकि दोनों एंगल्स आपके पास sin inverse सेपरेट हैं, दोनों बिल्कुल ही अलग हैं. अब 3 by 5 sin को राइट में लेके जाते हैं तो sin theta, that's means हमने इस 3 by 5 के प्लेस पे sin theta को पुट करना है. Now and 5 by 3 sin को हमने राइट में शिफ्ट किया तो that is equal to sin 5. इन सभी को हमने अपनी इक्वेशन जो स्टार्स जो में मेंशन की है उसमें पुट करना है. पुट करने के बाद क्या मिलेगा आपको, now cos sin inverse, अब 3 by 5 की जगह पे हमने पुट किया sin theta plus sin inverse 5 by 13 is equal to sin 5. Now cancel sin to sin inverse to sin, we get result cos theta plus 5. अब अपने पास most important topic theta plus 5 जो सब पार्ट है इसका, इसको देखिए theta plus 5. अब cos a plus b का formula यहाँ यूज हो रहा है. cos a plus b आपके पास क्या होता है, cos a into cos b minus sin a into sin of b. अब अपने पास sin theta है तो हमें cos theta required चाहिए, तो हम cos theta को क्या बोलेंगे, triangle से direct देखते हैं यहाँ पे, जो sin theta वो क्या है, perpendicular upon hypotenuse. तो अगर आपके पास perpendicular 3 hypotenuse 5 तो आपके पास base कितना मिलेगा, 4. अब same as sin cos 5 ये आपके पास क्या रहेगा, perpendicular upon hypotenuse. अगर perpendicular आपका 5 है तो hypotenuse आपका 13 हुआ, so base कितना मिल जाएगा आपको, 12. अब cos theta आपके पास क्या होता है, base upon hypotenuse, तो जो cos theta का जो आपका base है उसको देखिए, 4, hypotenuse आपके पास कितना है, 5. अब cos 5 में भी आपके पास क्या रहेगा, base upon hypotenuse. Now come to base, base आपके पास कितना बना, right angle triangle की property से 12, hypotenuse is equal to 13. अब जो आपके पास required result आया है इसको यहाँ put कीजिए, cos a that means cos theta आपके पास क्या रहेगा, theta plus 5 है, theta यहाँ पे 5, यहाँ पे theta, यहाँ पे again 5. अब cos theta is equal to 4 by 5 into cos 5 12 by 13 minus sin theta is equal to 3 by 5 into sin 5 is equal to 5 by 13. अब यहां मल्टीप्लाई कीजिए, 12 into 4 48 divide by 13 into 5 65 minus 15 divide by 65, LCM लीजिए उसके बाद आपके पास रिजल्ट 33 divide by 65. अब इस टाइप की जो प्रॉब्लम्स आती हैं जिनमें आपके पास दो एंगल्स मेजर किए जाते हैं, तो फर्स्ट को हमने ऑलवेज थीटा मानना है, सेकंड को हमने फाई मानना है, फिर जो आपके पास कांस्टेंट वैल्यूज हैं उनकी जगह पे आपने ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस जो आपका आता है, जैसे यहाँ sin theta और sin phi put किया, just put them.
Now expand these values. Now come the questions. Cos theta plus phi, that is equal to cos theta into cos phi minus sin theta into sin phi. Just calculate them, we get our result. इस टाइप से हम नेक्स्ट वीडियोस में अपनी ज्यादा मोस्ट प्रॉब्लम्स करेंगे. आप इस टॉपिक की थोड़ा डीपली और तैयारी कीजिए. ऑल द बेस्ट. थैंक यू.